हमारी वीडियो की अपडेट सबसे पहले। थैंक यू। हेलो गाइस, दिस इज Chinu एंड यू मोस्ट वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इसका नाम है Chinu मोटो ब्लॉगर और आज हम आपको दिखाएंगे डेविल हेडलैम्प की अनबॉक्सिंग और रिव्यू। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम गड़बड़। एक और चीज़, हाँ, आप वीडियो पे वॉच टाइम बिल्कुल नहीं आ रहा, वीडियो को पूरा देखें और लास्ट में मैं आपके लिए कुछ सरप्राइजेस छोड़ूंगा, तो स्टे ट्यून और पूरा देखें। तो चलिए बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। तो ये है उसका बॉक्स, देखिए, और वन एंड ओनली सिर्फ एक ही कंपनी बनाती है, ये अपना सीगा पार्ट सीगा है। ये हरियाणा के पास कहीं स्टेबल है, कराची, ये कराची में है। सेंट्रॉइड कस्टम कंपनी है, ये वो बनाते हैं इसको, ये डेविल हेडलैम्प है। तो आप इसे ढूंढ सकते हैं, कहीं भी ढूंढ सकते हैं, मतलब आपको ऑनलाइन इजीली मिल जाएगा। मैंने डायरेक्टली उनसे कॉन्टेक्ट करके मंगाया है, तो क्योंकि मुझे थोड़ा कम में पड़ा, क्योंकि ऑनलाइन इसका दाम 2700-2800 तक पड़ रहा है। ऐसे यहाँ से लिया मैंने तो 2400 के आसपास ही पड़ा, प्लस फ्री शिपिंग। तो आप वहाँ से मंगा सकते हैं। तो ये रहा इसका कुरियर बिल, ये D2DC से हमारे तक आया है। तो देखिए यहाँ पे मेरा एड्रेस सब कुछ लिखा है। डब्बा थोड़ा डैमेज हो गया, पता नहीं पार्ट्स अंदर सेफ है कि नहीं। सीगा पार्ट्स सेंट्रॉइड कस्टम वाले इन्हें बनाते हैं। तो चलिए डब्बा खोलते हैं, देखते हैं अंदर क्या है। गया बाहर हमारा एड्रेस और लोगो, सेंट्रॉइड कस्टम सीगा, राजीवपुरम, सागरा रोड, कर्नल हरियाणा 1328, फोन नंबर रखा है। फुल सिक्योर्ड पैकिंग है, अभी खुले खाले नहीं होते। गाइस, हियर द फर्स्ट लुक। देखिए ये ऐसे पैकिंग के साथ आता है। तो हम लोग डब्बा साइड में रख रहे हैं। तो गाइस ये रहा वो। तो चलिए देखते हैं एसेसरीज। मिल जाते हैं और आफ्टर मार्केट ये 20 रुपीज़ का आता है। तो 4 क्लिप है, यहाँ एक पैकेट में 4 LC बोल्ट भी है। ये है तो ऑप्शन में एडजस्ट करना है, और ऐसे रख जाएगा और इसमें एकदम टाइट है। तो ये ऐसे लग जाता है, आपके चलिए तुम लोग मेन यूनिट को ओपन करते हैं। अब
डबल डबल है, सारे में यहाँ पे हेलोजन भी दिया है, हेलोजन भी है, रेडी है, और यहाँ पे DRL भी दिए हैं, साथ में इधर है और इधर है। तो गाइस काफ़ी अच्छी फिनिशिंग है इसकी, आप देख सकते हैं। और ये बाइक पे लगने के बाद और शानदार लगने वाला है। इसमें और भी कलर्स अवेलेबल होते हैं, जैसे कि वाइट, ऑरेंज, यू कैन सी यहाँ पे और सब लिखा है, मेटालिक ब्लैक, मेट ब्लैक, गोल्ड वाइट, KTM ऑरेंज, कस्टम, अपने हिसाब से मिल सकता है आपको। आप देख रहे हैं नाम पे ही गया है डेविल हेडलैम्प। काफी अच्छी है, मजबूत सा है, ये अभी तक गीला ही है, मतलब लगता है उन्होंने नया ही बना के दिया है, अभी तक सूखा नहीं है कोई अच्छी तरह। गाइस इस वीडियो में इतना ही, बहुत जल्दी इसका आगे का हम इंस्टॉलेशन वीडियो भी लाएंगे, तो स्टे ट्यून्ड और बने रहे मेरे चैनल पे, सब्सक्राइब करें। इसी तरह के और नए वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल, और प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दबाएं उस बेल आइकन को, बिल्कुल फ्री है, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की अपडेट सबसे पहले।